बिखरे फूल नहार बने हैं, ना ही दे कोई इनको तरजीह। मोती एक धागे में पिरो दे तो बनते हैं मोमिन की तस्बीह। जब एक नबी और एक कुरान है और बस एक खुदा पे ईमान है, तो फिर क्यों रास्ते हैं यूं जुदा। मंजिल एक है, मकसद एक है,